मैं एक बार और दोहरा देता हूँ क्योंकि लाखों लोग सुन रहे हैं ये नुस्खा, और आप भी अगर गलत लिखा हो तो उसे दुरुस्त कर लें, सही कर लें, बहुत अच्छा मुमकिन है। सपिस्तान 100 ग्राम, उन्नाब 100 ग्राम, अलसी 100 ग्राम। उन्नाब की गुठली निकाल के अलग कर दें, तब इसको पीसना है, पाउडर बनाना है। इसमें 30 ग्राम 30 ग्राम पीपले या पीपला मूल हिंदी में कहते हैं मिला लें, और बाकी चीज़ें 100-100 ग्राम। इनको पाउडर बना के 1 चम्मच सुबह खाली पेट, निहार मुँह जिसे कहते हैं, गर्म पानी के साथ या चाय के साथ लिया जाए तो बेहतर माना जाता है। बहुत ज़्यादा हो तो रात को सोते वक्त भी ले सकते हैं। शर्त यह है ऐसे मरीज़ को खट्टी चीज़ें छोड़नी होंगी जब तक इलाज चलता है उस वक्त तक, तो ऐसे लोगों को फ़ायदा होना मुमकिन है। जी।